अरे पकड़ू। हाँ भाई। नु बता तन्ना वो सच्ची देख क्या था गई। अरे मुझे पता है मेरे जाना वो कहाँ बैठा और मैं तेरा प्रूफ दे दूँगा तो बैठा। चलो एक बार पकड़वा के लाओ से साले को। चल भाई। हाँ मैंने वहाँ पे जाना का क्यों? भाई वो खट्टा आदमी वो मदद पकड़ वो पीटते हो। अरे ला मैं देख के वो हमें पीट के दिखाइए तो अपने घर चले जा। मैं देख ओए क्या कर रहा तू यहाँ? कुछ नहीं कर रहा। घर चल चल नुकू। अरे मैं नहीं जाता। ये बात तू ही रह उस घर में। अरे भाई चल तो बापू वीरान हो रहा है यार, उसका अकेले में काम नहीं होता। मैं नहीं जाता। नुकू चल। अब मैं जाता नहीं। अरे चल नुकू। अरे भाई एक मिनट रुका, मैं खर्ची आ रही। बस अरे क्या होगा? ले पकड़ ले। अरे कहाँ गया भाई ये? ये मेरा ससुरा ही पागल। ले पकड़ ले जा। अच्छा वो दूर बैठ टैग का जाके भाई के बच जाएगा तू। ले पकड़ ले। ले पकड़ ले जा। नहीं पागल बना दिया यार। ओ भाई यार चल ना, घरू बापू बाट देख रहा है यार पाप। मैं नहीं जाता। ओ भाई चल यार चल। तो एक बार खास ले लिया। आज ओ मेरा ससुरा फिर भाज गया। ले पकड़ ले जा। साढ़े आलिया में तो वही बताऊंगा। मेरे यार दिमाग खराब करते ऐसे दिमाग तो पकड़ना पड़ेगा। ले पकड़ ले जा। ले पकड़ ले जा। अबे साले तो को बच जावा। अरे भाई मैं भागने का नहीं, एक बार खास तो लेन दे। भाई खास ले पर खासना पड़ेगा। पकड़ू पकड़ू फिर चलेगा भाई। ओ भाई तो जा जाना जा। मैं तो मोटरसाइकिल जाती है, मैं तो चलूँ अपने पर।